फिर हमारी फसल ठीक हो बड़ी हो जाएगी। फिर और आपको मैं जड़ी बूटी दिखाने वाली हूँ, वो मैंने साइड में रखी है। ये है जड़ी बूटी। और इसको मम्मा पहले तुलसी, और ये है तुलसी, और इसके मम्मा बीज निकाल लेगी। फिर इसको धूप में सुखाने रख देगी। फिर उसके बाद इसको गूंदेगी। फिर उसके बाद जब मम्मा इसको डब्बे में डाल लेगी। फिर उसके बाद अगर मम्मा चाय बनाएगी, फिर उसके बाद मम्मा पहले चाय बनाएगी। फिर पहले एक बूंद चाय में डालेगी, एक बूंद। और फिर हमारी खांसी ठीक हो जाएगी। अगर आपको भी खांसी है, फिर आप भी जड़ी बूटी लो, फिर आप भी ऐसे बनाओ, आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। आपकी खांसी ठीक हो जाएगी।